दोस्तों, ये कोई कार्टून या टॉय नहीं है। ये है दुनिया की सबसे कलरफुल स्पाइडर, पिकॉक स्पाइडर मैरेटस। ये मकड़ी सिर्फ 5 मिलीमीटर की होती है, लेकिन इसके रंग बिल्कुल मोर जैसे चमकीले होते हैं। नर मैरेटस मादा को इम्प्रेस करने के लिए अपने पेट को फैलाता है, पैर उठाता है और पूरा डांस परफॉर्मेंस देता है। हर स्पेसीज का डांस अलग अलग होता है, जैसे सब ने अपनी अलग अलग कोरियोग्राफी खुद की हो। सबसे हैरान करने वाली बात, इतना रंगीन होने के बावजूद ये इंसानों के लिए बिल्कुल हार्मलेस है। नेचर का सबसे छोटा और सबसे स्टाइलिश डांसर है पिकॉक स्पाइडर। क्या आपने कभी ऐसी मकड़ी के बारे में सुना था? कमेंट में जरूर बताएं।